أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما حاضرين گرامی حقوق و آداب کے سلسلہ وار دروس میں آج ہم لوگ معلوم کریں گے کہ فرشتوں سے متعلق آداب و حقوق کیا کیا ہے. فرشتے اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں سے ایک مخلوق ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے نور سے پیدا کیا، جیسے کہ صحیح حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خلقت الملائکۃ من نور، فرشتوں کو نور سے پیدا کیا گیا ہے. فرشتوں کے تعلق سے ہمارا یہ بھی ایمان ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے احکام کی بجاوری کے لیے پیدا فرمایا، اور مومنوں کے ساتھ فرشتوں کی محبت ہوتی ہے، الفت ہوتی ہے، لگاؤ ہوتا ہے، اور اسی الفت اور لگاؤ کی بنیاد پر فرشتوں کے کچھ آداب اور حقوق ہم پر عائد ہوتے ہیں. سب سے پہلا حق اور سب سے پہلا ادب یہ ہے کہ فرشتوں پر ہمارا ایمان ہو، فرشتوں پر ہمارا کما حق ہو ایمان ہو. اور ایمان میں یہ بات، یعنی سرسری طور پر ہمارا یہ ایمان ہو کہ فرشتے اللہ تعالیٰ کی ایک نورانی مخلوق ہیں جو مختلف صورتیں بدلنے پر قادر ہیں، بڑی قوت والے ہیں، نقل و حرکت کی بڑی طاقت رکھتے ہیں، بڑی تیزی کے ساتھ یہاں سے وہاں وہ حرکت کر سکتے ہیں، ان کی تعداد بہت زیادہ ہے جس کا علم صرف اللہ کو ہی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنی عبادات اور اپنے احکام کی بجاوری کے لیے منتخب کر رکھا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے احکام کی کبھی نافرمانی نہیں کرتے ہیں. فرشتے نہ مذکر ہیں نہ مؤنث ہیں. فرشتے کے تعلق سے یعنی قرآن نے یہ کہا کہ یہ مؤنث نہیں ہے، مگر مذکر ہے، اس کی کوئی صراحت نہیں ہے. البتہ ان کے تعلق سے جتنے ٹرمز استعمال ہوئے ہیں، جتنے صیغے یوز ہوئے ہیں، وہ سب مذکر کے ہی ہوئے ہیں. تو بہرحال اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، لیکن یہ مؤنث تو نہیں ہے. جیسے کفار و مشرکین میں سے بہت ساروں نے یہ کہا کہ فرشتے اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے اس کا انکار کیا اور کہا کہ نہیں، یہ اللہ کی بیٹیاں نہیں ہیں. تو فرشتے یہ مؤنث نہیں ہے، فیمینائن نہیں ہے، اس کی نفی تو ہوئی ہے. البتہ جب اس کی نفی ہو گئی تو اب وہ میسکولائن ہے یا نہیں ہے، اس کی وضاحت تو نہیں ہے، لیکن جتنے صیغے اور ٹرمز یوز ہوئے وہ میسکولائن کے مذکر کے ہوئے ہیں. حاضرین، فرشتوں کی کچھ اوصاف ہیں. جیسے فرشتے بہت مضبوط ہے، سخت ہیں. اللہ تعالیٰ کے ارشاد ہے سورۃ تحریم آیت نمبر 6، علیہا ملائکۃ غلاظ شداد، کہ جہنم پہ جو فرشتے متعین ہیں وہ بہت سخت ہیں، مضبوط ہیں. اسی طرح سے جبرائیل کا وصف بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ذی قوۃ عند العرش مکین، کہ یہ جبرائیل بہت ہی طاقت اور قوت کے مالک ہے. اسی طرح سے فرشتے
बड़े बड़े जिस्मों वाले हैं, इतने बड़े जिस्मों वाले हैं। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान फरमाती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राइल के बारे में फरमाया, मैंने उन्हें उनकी असली सूरत में दो मरतबा देखा, मैंने उन्हें आसमान से उतरते हुए देखा तो उनके जिस्म आसमान से ज़मीन तक वसी था, आसमान से ज़मीन तक वसी था, और उनके 600 पर थे, आसमान और ज़मीन को घेरे हुए थे। अब कितने अजीम हैं हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते हैं। इब्ने मसूद फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्रील को उनकी असली सूरत में देखा तो उनके 600 पर थे और हर पर उफक को घेरे हुए था, उनके परों से मुख्तलिफ रंग और कीमती मोती गिर रहे थे। अल्लाह के अर्श उठाने वाले फरिश्तों में से हर एक की सूरत बयान करते हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसके कान की लौ से कंधे तक का फासला, यानी ये कान का ये जो नरम हिस्सा इसको लौ बोलते हैं, यहाँ से ये कंधा इतना फासला, इतना तवील है जितनी 700 साल की मुसाफत होती है। अब तसव्वुर नहीं कर सकते, 700 साल की मुसाफत होती है। और ये अबू दाऊद की सही रिवायत है, हदीस नंबर 4720/7। तमाम फरिश्ते जसामत और कदामत में एक जैसे नहीं है, उनमें भी अलग अलग हैं। जैसे अल्लाह ताला ने सूरह फातिर में फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाह फातिर समावाति वल अर्द, अल्लाह के लिए तमाम तारीफें जिसने आसमान और ज़मीन को बनाया है, जाइलिल मलाइका रुसुला फरिश्तों को अपने पैगंबर बनाया है, उली अजनिहति मतना उनके पास जिनके दो पर हैं, वो सुलासा बास के तीन पर हैं, वो रुबा बास के चार पर हैं, यजीदु फिल खल्की मा यशा, और अल्लाह ताला उसमें कितना ज़्यादा की अल्लाह बेहतर जानता है। जैसे कि जिब्राइल के बारे में कहा कि 600 है, तो मालूम हुआ कि अलग अलग जसामत और कदामत के ये लोग होते हैं। फिर इसी तरह से फरिश्ते बहुत खूबसूरत हैं, मगर बाज़ औक़ात अल्लाह ताला उन्हें इंतहाई डरावनी शक्लें भी अता कर देते हैं, जैसे कि काफिर और मुशरिक की रूह कब्ज करते वक्त और उनके लिए कब्र में जो फरिश्ते मुतय्यन कर दिए जाते बहुत डरावने होते हैं और वो उनको देखते ही डर जाते हैं, वरना आम तौर से फरिश्ते बड़े खूबसूरत होते हैं। अल्लाह ने कुरान में फरमाया सूरह नजम में, तू मिर्रतिन फस्तवा, और दो मिर्रा की तफसीर में इब्न अब्बास फरमाते, दो मिर्रा का माना खूबसूरत दिखाई देने वाला। अब फरिश्तों की ये जो खूबसूरती है और उनके जो जसामत और कदामत के बारे में, अब कुछ लोग क्या करते हैं, फरिश्तों की एक्टिंग करते हैं। कभी इस्लामिक स्कूल में इस्लाम का मजाक उड़ाया जाता है, इस्लाम का तसव्वुर लेके मजाक उड़ाया जाता है कि एक फरिश्ते की शक्ल में किसी लड़का या लड़की को उसके हाथ में कुछ छड़ी दे दिए हैं और उसके बाद उसके दो पर और सफ़ेद लिबास में मलबूस करके उसको फरिश्ते बना दिए। ये बिल्कुल गलत बात है, याद रखो, ये शरीयत के साथ खिलवाड़ है और मजाक करना हुआ, नहीं कर सकते आप तसव्वुर। और इस तरह से फरिश्तों की शक्ल सूरत बनाना ये गलत है, और एक परी जैसे सूरत बना के सोचना ये फरिश्ते हैं, गलत बात है। इसी तरह से फरिश्ते मुअज्जज़ और पाकबाज होते हैं, और फरिश्तों को बहुत सारा इल्म है, वो इल्म वाले भी हैं, और अल्लाह ने इनको अलग अलग खसूसियात भी अता फरमाई है कि फरिश्तों की रिहाइश गाहें आसमान पे हैं और ज़मीन पे वो लोग मखलूकात के लिए अहकाम नाफिज करने के लिए उतरते हैं, हर वक्त ज़मीन पे नहीं रहते हैं। ख़ास ख़ास हैं, ज़िक्र अज़कार की महफिल में आते हैं, दरूद जमा करने के लिए आते हैं, रूह कब्ज़ करने के लिए आते हैं, और मादर रहम पे निगरानी के लिए, जो सोने से पहले आयतुल कुर्सी पढ़ा उसकी हिफाजत, ऐसे मुख्तलिफ तरह के काम के लिए अल्लाह ताला उनको ज़मीन पर रवाना करता है, वरना बुनियादी तौर पर वो आसमानों पे रहते हैं, ज़मीन पे वो आते हैं किसी ख़ास काम के तहत। जैसे इंसान के नामाए आमाल
अल्लाह ताला के पास दो मर्तबा पेश होते हैं, एक असर के वक्त एक फजर के वक्त। इन दोनों नमाजों में जो हाजिर रहते हैं उनका नाम अल्लाह के पास शुमार होता है, वरना दिन का फरिश्ता फजर में आते हैं और फजर से लेकर असर तक रहता है। असर का जो फरिश्ता, रात का फरिश्ता असर से लेकर फजर तक, अब असर की नमाज में नहीं था, आने वाला फरिश्ता कहता मैं जब गया नमाज में नहीं था, जाने वाला फरिश्ता कहता मैं जब आया वो नहीं था, फजर में भी आने वाला फरिश्ता कहता है अल्लाह मैं जब गया था वो नहीं था, और असर में वो जब चला गया अल्लाह मैं जब असर में आया था वो नहीं था। तो ये दोनों नमाजें बहुत अहम है, इसीलिए नबी ने फरमाया कल क़यामत के मैदान में अल्लाह का दीदार करना चाहते हो इन दोनों नमाजों का ख्याल रखो। इसी तरह से फरिश्ते अल्लाह ताला के किसी हुक्म के नाफरमानी नहीं करते हैं, ला यअसून अल्लाह मा अमरहुम व यफअलून मा युमरून, जो भी अल्लाह हुक्म देते हैं उस पर वो अमल करते हैं, बजावरी करते हैं। फरिश्ते कभी थकते नहीं है और फरिश्ते इनकी तादाद इतनी ज्यादा है हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते हैं। चुनांचे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बैतुल्लाह अल्लाह का जो घर है काबा, काबे से हूबहू ऊपर सातवें आसमान पे बैतुल मामूर है। बैतुल मामूर है, बैतुल मामूर में रोजाना 70,000 फरिश्ते अल्लाह की इबादत के लिए, सजदा के लिए दाखिल होते हैं। 70,000 रोजाना, एक बार जो दाखिल हो गए आज इबादत करके वापस आके वो लाइन में खड़े होंगे, कयामत की सुबह तक फिर इनकी बारी नहीं आएगी, इतने फरिश्ते लाइन पे लगे हुए हैं। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह बिहम्दिही अदद खल्क़िही वरदा नफ्सी वज़नत अर्शी वमिदाद कलिमाती, अल्लाह ने कितने फरिश्तों को रखा है, अल्लाह अकबर, हम गिन के शुमार करके खत्म नहीं कर सकते हैं। हाजिरीन, फरिश्तों पर ईमान के मफहूम यह है कि फरिश्तों पर ईमान से मुराद के उनके वजूद का पुख्ता यकीन हो कि फरिश्ते हैं, और ये कि अल्लाह ताला ने उन्हें नूर से पैदा किया है और उनकी मुख्तलिफ ड्यूटियाँ लगा रखी हैं, उन्हें अदा करते हैं, अल्लाह ताला ने उन्हें अपने हुक्म के कामिल इताअत और फर्माबरदारी के लिए और अल्लाह के अहकाम की तनफीस की पूरी कुव्वत अता फरमा रखी है। इस तरह किताब सुन्नत में जिन फरिश्तों के नाम का जिक्र है, उनकी जिन सिफात और आमाल का जिक्र है, उन पर हमारा पुख्ता ईमान और यकीन होना चाहिए। फरिश्तों के हुकूक और आदाब में यह है कि फरिश्तों से हमें मोहब्बत होनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह तबरक ताला ने ईमान वालों को आपस में कहा कि तुम एक दूसरे के साथ मोहब्बत करो, और अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत का तकाजा यह है वो जिनसे मोहब्बत करते हैं हमें उनसे मोहब्बत करना है, और फरिश्तों से ये मोहब्बत करते थे तो हमें भी उनसे मोहब्बत करना चाहिए। इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया कि जो फरिश्तों से दुश्मनी करते हैं वो गोया कि अल्लाह ताला से दुश्मनी करते हैं, और जो इनसे मोहब्बत करते हैं वो गोया कि अल्लाह ताला से मोहब्बत करते हैं। लिहाजा फरिश्तों पर ईमान का ये तकाजा है कि हम फरिश्तों से मोहब्बत करें, उनसे कभी भी नफरत दुश्मनी ये ना रखा करें। जैसे कि यहूदियों ने कहा कि जिब्राइल हमारे दुश्मन है, हमेशा हमारे खिलाफ वही लेकर ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं, तो अल्लाह ताला ने कहा कि भाई जो जिब्राइल जिसका दुश्मन हो अल्लाह भी उसका दुश्मन है, वो अल्लाह का दुश्मन है, नबी का दुश्मन है। याद रखो ऐसा नहीं कहना चाहिए। ये तारीख में यहूद ऐसी कौम है जिन्होंने किसी को बख्शा नहीं है, यहाँ तक कि अल्लाह को भी नहीं बख्शा, उन्होंने कहा कि अल्लाह के हाथ बंधे हुए हैं, यदुल्लाह मगलूला, इन्होंने फरिश्तों को नहीं बख्शा, अंबिया को नहीं बख्शा, हमें और आपको कहाँ से बख्शेंगे। बहरहाल तो फरिश्तों के हुकूक और आदाब में ये भी है कि फरिश्ते जिस तरह से आदाब का ख्याल रखें हमें भी आदाब का ख्याल रखना है। जब अल्लाह ताला ने कहा कि मैं इंसान को बनाऊंगा, फरिश्तों ने कहा कि अल्लाह ताला मत बना, उसके बाद अल्लाह ने कहा मुझे जिसका इल्म है तुम्हें नहीं है, फौरन वो खामोश हो गए, अल्लाह ने हुक्म दिया फौरन अमल किए। तो हमें ये करना चाहिए कि फरिश्तों के वजूद का इकरार रखते हुए उनसे मोहब्बत हो, और
जिन फरिश्तों का जिक्र अल्लाह तबारक ताला ने कुरान मजीद में हदीस में कुरान में किया है उनके ताल्लुक से हमारा कम हक़ व ईमान होना चाहिए। इसी तरह से अल्लाह ताला ने इब्ने मसूद फरमाते हैं कि एक हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया उस रोज़ जहन्नम को लाया जाएगा तो उसकी 70,000 लगाम होंगी और हर लगाम को 70,000 फरिश्ते पकड़ कर खींच रहे होंगे। तो अब वो कितने फरिश्ते हैं अल्लाह अकबर अल्लाह ही बेहतर जानता है। और इन सब फरिश्तों से हमें मोहब्बत होना चाहिए क्योंकि अल्लाह ताला के ये मुअज्जज बंदे हैं, मुअज्जज ये अल्लाह ताला के बंदे हैं। इसी तरह से फरिश्तों के हुकूक और आदाब में से हमारा ये एतकाद होना चाहिए कि फरिश्तों को अल्लाह ताला ने अलग अलग ड्यूटियाँ दी हैं, अलग अलग जिम्मेदारियाँ दी हैं, उनके अलग अलग मकाम और मर्तबे हैं। जैसे जो सिदरतुल मुंतहा से आगे हैं मलाए आला वो अल्लाह ताला के बहुत मुकर्रब फरिश्ते हैं, उनका काम वहीं तक, वो नीचे नहीं आते हैं, नीचे जो है वो ऊपर जा नहीं सकते हैं। तो अल्लाह ताला ने एक निज़ाम और सिस्टम बनाया है। लेकिन एक बात खुलासे के तौर पर याद रखना, अल्लाह इन फरिश्तों का मोहताज नहीं है, अल्लाह इन फरिश्तों का मोहताज नहीं है। अल्लाह का अर्श फरिश्ते उठाए हुए है, आज 4 है, क़यामत के मैदान में 8 होंगे, तो क्या अल्लाह ताला मोहताज है? अगर ये 4 फरिश्ते ना हो अल्लाह के अर्श गिर जाए, नाउज़ुबिल्लाह, ऐसी बात नहीं है। हम इस तरह की सोच नहीं रखनी चाहिए। और अल्लाह ताला ने अपने गैब के इल्म से जिन बातों का इल्म उनको देता है वही उनको मालूम होता, ऐसा नहीं है कि फरिश्तों को अल्लाह ताला ने हर तरह का इल्म दिया है, नहीं, अल्लाह ताला जिन बातों का इल्म उनको देता है वही उनको मालूम होता है। सबसे बड़ी दलील हदीस जिब्राइल में जब अल्लाह के रसूल से यह सवाल हुआ कि बताओ कयामत कब आएगी, तो उस वक्त नबी ने जो फरमाया कि देखो मल मसूल अनहा भी आलम मिन असाइल, जो पूछ रहा है यानी जिब्राइल, ना उनको इल्म है, ना पूछा जा रहा जिसको मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, ना मुझे इल्म है। इसका इल्म ना आपको है ना मुझे है, इसका इल्म सिर्फ अल्लाह को ही है। तो मालूम हुआ कि फरिश्तों के ताल्लुक से हमारा ईमान हो और उनके ताल्लुक से हमें मोहब्बत होनी चाहिए, यही वो ईमानी रिश्ता है जिसकी वजह से फरिश्ते हम पर दुआ भेजते हैं और अल्लाह के रसूल पर भी दुआ भेजते हैं। इन्नल्लाहु मलाइकातुहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। इसी ईमान की वजह से हम एक दूसरे से करीब होते हैं, एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं और एक दूसरे का अदब करेंगे, एक दूसरे के हुकूक को हम अदा करेंगे। दुआ कीजिए रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबारक तआला हमें और आपको फरिश्तों से मुताल्लिक हुकूक और आदाब के पास लिहाज रखने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। सुभानकल्लाहु व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम।